आ, पिछले कुछ दिनों से अपनी केसेस जो है वो थोड़े पैमाने पे बढ़े हैं इसके मुख्यतः दो कारण हमने जो जिला प्रशासन ने बैठ के हमने उसमें इंट्रोस्पेक्शन किया तो दो कारण हमको लगे एक तो हमारी टेस्टिंग काफ़ी हमने बढ़ा दी है और हमको अभी हमारी टेस्टिंग हो रही है बाईस से पच्चीस के बीच में बट हमको अभी ये लेके जाना है चार से पाँच के बीच में इससे क्या होगा कि अगर केसेस बढ़ेंगे लेकिन पॉजिटिविटी रेट कम आएंगे क्योंकि जो असिम्टोमेटिक लोग हैं जो बीमारी लेके घूम रहे वो भी हमारे पकड़ में आएंगे तो इससे केसेस बढ़ सकते हैं लेकिन हमारी पॉजिटिविटी रेट उससे कम आएगा तो ये एक दूसरा कारण है और दूसरा लोग है इनडिसिप्लिन बिहेवियर दिखा रहे हैं यानी शादियों में कई कई हमारे जो छापे मारते हैं हमारे पथक वहाँ पे देखता है कि एक एक हज़ार पाँच पाँच सौ लोग जमा हो रहे हैं तो अगर आ, और तीसरी बात है कि लोग अफवाह फैला रहे कि जिला प्रशासन लॉकडाउन लगाने वाला है तो मैं एज अ कलेक्टर एज ए इंसिडेंट कमांडर ये आपसे कहना चाहता हूँ कि पूरा लॉकडाउन तो नहीं होगा लेकिन हम हम जो ये हमारे पॉजिटिव लोग आएंगे वो कहाँ से आ रहे हैं उसका विश्लेषण करके जहाँ पे लोगों की गर्दी हो रही है अननेसेसरी उस ऐसी जगहों को हम टारगेट करके वहाँ पे हम बंद करने का हम सोच सकते हैं वो केसेस कैसे आते हैं उस पर डिपेंड रहेगा इसलिए मेरी ये विनती है कि कैसे भी कोई भी अफवाहों पे अफवाहों पे आप यकीन ना करिए हमारा पहले भी कोविड से पिछले एक साल से हम पब्लिक से जिला प्रशासन उसमें मैं कलेक्टर एस पी कमिश्नर सी जिला परिषद और पूरे हमारे लोग हम आपसे डायरेक्ट कम्युनिकेट करते हैं मीडिया के थ्रू न्यूजपेपर के थ्रू या हमारा फेसबुक तो तो आप किसी भी अफवाह पे यकीन ना करिए कुछ भी अगर डिसिजन वाला होगा तो आपको पहले पहिलेही बता के ही वो डिसिजन लिया जाएगा थँक्यू ते मी सांगितलं की के केसेसचं सा प्रमाण बघून आपण निर्णय घेऊ म्हणजे जे डिस्कोर्स जिल्हा प्रशासन घेईल दॅट शूड बी कॉन्ग्रुएंट विथ द केस लोड म्हणजे केस खूप वाढले तर आम्हाला टप्प्याटप्प्याने आम्ही करू एकत्रच आम्ही लॉकडाऊन लावून लोकांना आम्ही त्रास देण्याच्या मानस जिल्हा प्रशासन बिलकुल नाही आहे